आज हम इस बाइक के शाख रिपेयर करेंगे। ये बिल्कुल जाम हो चुके हैं और काम नहीं कर रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम कलीमुल्लाह खान है। आप देख रहे हैं खान होम सेंटर का यूट्यूब चैनल। जी तो दोस्तों, ये हमारे पास बाइक आई थी 2018 मॉडल हाई स्पीड चाइना कंपनी की। ये मोटरसाइकिल है और इस मोटरसाइकिल के शाफ्ट बज़ाहिर तो बहुत अच्छे नज़र आ रहे हैं, लेकिन ये बिल्कुल जाम है और काम नहीं कर रहे। इसको प्रेस करने के बावजूद ये बिल्कुल अपनी जगह से हिल भी नहीं रहे। तो ये हमने इसको ओपन किया है। ओपन करने के बाद आपको ये नज़र आ रही है इसकी पोजीशन, ये कैसे नज़र आ रहे हैं, इनकी हालत आप देखकर बता सकते हैं। तो ये दूसरा शाफ्ट है और ये देखें, इसकी भी हालत बहुत ही बुरी हालत है। और इसको अभी जो है ना हम ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद आपको इसकी शॉक रॉड्स की पोजीशन भी दिखाते हैं। हमने इसके शॉक ओपन कर लिए हैं। शॉक रॉड की पोजीशन ये है कि जहाँ पर सील चलती है वहाँ से इसकी जगह डैमेज हो चुकी है। इसके ये जो जगह थी डैमेज थी, यहाँ पर सील चलने की जगह थी। ठीक है, तो हमने इसको खरादी से उठा दिया है। यानी ये वाला जो जगह थी वो हमने इधर कर दिया है, इधर वाली हम जगह उधर कर दिया है। अब ये जगह ना यहाँ पर जो सील चलेगी तो अब ये लीक नहीं करेगी। ठीक है, तो इसको उल्टाने का मकसद यही था। अल्हम्दुलिल्लाह अब बिल्कुल ये शॉक काम कर रहे हैं और अच्छी बिल्कुल कंडीशन में काम कर रहे हैं। जल्दी जल्दी खान होंडा सेंटर का यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें।